like breaking down or crashing in, who do you turn to forgive your sin? When you cry your lonely tears, who was there to fight your fears? And when you felt no one would understand, who was there to hold your hand? You see, my friend, there is no one who can love you more. Grandparents' love never gets sore. A very good afternoon to one and all present over here. I am Indu Sharma. I take the privilege of comparing this event, that is Grandparents' Day, and it's my pleasure to welcome you all to this wonderful program on behalf of the entire KV1 RCF family. Grandparents are special people in our life who have seen many sufferings in the life journey, and this is a special day to spend time with our dear grandparents of primary section and have fun together. And we feel honored to have with us the Honorable Principal Ma'am, Mrs. Harjeet Kaur Ji. We are even glad to have with us our Vice Principal Sir, Mr. Tej Chand Bhadwaj Ji. We are even glad to have with us our HM Ma'am, Mrs. Satnam Kaur Ji. And we are pleased to have with us distinguished grandparents, Dada Ji, Dadi Ji, Nana Ji, Nani Ji, teachers of our school, and our lovely children. We always remember Almighty God before starting any program. So we will grace this event with our traditional lamp lighting ceremony by paying tribute to Goddess Saraswati. Vam Kurutvam Kalyanam Arogyam Dhana Sampada. Shubham Kurutvam Kalyanam Arogyam Dhana Sampada. Shatru Buddhi Vinasha Deepajyotirnamostute, Deepajyotirnamostute. Shubham Kurutvam Kalyanam Arogyam Dhanasampada. Shubham Kurutvam Kalyanam Arogyam Dhanasampada. Andhere ka vinash aur man mein ullas, इसी भावना को साथ ले आज के इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं करबद्ध प्रार्थना करती हूँ हमारी आदरणीय मुख्य अध्यापिका जी से कि वे हमारे सभी अतिथि गण का सहृदय स्वागत करें। A very good afternoon to you all. To see all our eminent guests here, we wish you a lovely day. Let us give our grandparents a huge round of applause. I, Satnam Kaur, headmistress, want to kindly welcome our respected principal ma'am, Mrs. Harjeet Kaur Ji, Vice Principal Sir, Mr. Tej Chand Ji, and all the teachers on behalf of Kendriya Vidyalaya No. 1, RCF, Kapurthala, for the virtual celebration of Grandparents' Day. Grandparents sprinkle stardust over the lives of little children. Every year, we celebrate Grandparents' Day in our school to honor the people who are significantly important in our children's life. This year, we are celebrating Grandparents' Day virtually due to the global pandemic. Last but not least, a very warm welcome to the grandparents of children of Kendriya Vidyalaya No. 1, RCF, Husainpur, Kapurthala. I am glad to have the opportunity to address today's virtual gathering and present a few kind words about the celebration of Grandparents' Day. As we seek to strengthen the enduring values of the family, we must honor our grandparents as they are our role models and they inspire us in ways known and unknown. Our grandparents play a major role in our lives, and their stories of hardships and struggle make us stronger and give us the positive energy of not losing hopes
and moving on in life. Nobody can do for little children what grandparents do. With these words, I welcome all the grandparents present with us today. I also welcome all the teachers and students, and I hope you will like and enjoy our program. Thank you very much for being with us. Thank you. Hello, मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता है आज क्या है? सोचो, बताओ. नहीं पता? तो चलो मैं ही बता देती हूँ. आज है ग्रैंडपेरेंट्स डे और मैं मेरे ग्रैंडपेरेंट्स को दे रही हूँ ये सुंदर सा गिफ्ट. मेरे ग्रैंडपेरेंट्स को मत बताना, इट्स अ सरप्राइज, ओके? अरे, आप अपने ग्रैंडपेरेंट्स को क्या दे रहे हो? सोचो और बनाओ. दादा दादी और नाना नानी के साथ अपनी खुशियों को साझा करते ये बच्चे अपने पिटारे में कई सांस्कृतिक कार्यक्रमों को छिपा कर लाए हैं. तो आइए देखें कि इस जादू की पिटारी में आखिर है क्या क्या. हैप्पी ग्रैंडपेरेंट्स डे. मैं प्रभजोत कौर आपके सामने ग्रैंडपेरेंट्स डे पे कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ. दादा दादी के प्यारे हैं हम उनके राज दुलारे हैं. उनके बिन है घर अधूरा, उनके बिन परिवार अधूरा. उनकी आंखों के तारे हैं हम उनके राज दुलारे हैं. हमसे पहले खुद नहीं खाते, पापा की डांट से हमें बचाते. खुशियों के फुवारे हैं हम उनके राज दुलारे हैं. हमसे इतना लाड लड़ाते, परियों की कहानी हमें सुनाते. ज्ञान के खुले पिटारे हम उनके राज दुलारे हैं. रखे हरदम सर पर हाथ, हर मुश्किल में निभाए साथ. पक्के दोस्त हमारे हैं हम उनके राज दुलारे हैं. We love दादा दादी and नाना नानी, और इतना प्यार करते हैं हम इनसे कि छुट्टियों की प्लानिंग तो इनके बिना हो ही नहीं सकती. आइए देखें कि गर्मी की ये छुट्टियाँ आखिर किसके नाम होने वाली हैं. नमस्कार, मेरा नाम हर्षवर्धन है. मैं कक्षा चौथी से ग्रैंडपेरेंट्स डे के उपलक्ष्य में एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, जिसका शीर्षक है गर्मी की ये सभी छुट्टियाँ नाना नानी जी के नाम. उधम कर्मों पर रोक न एक, तनिक किसी की टोक न एक. झिलमिल करती बाग में घाम, सुबह सुनहरी चहके शाम. गर्मी की ये सभी छुट्टियाँ नाना नानी जी के नाम. मामी मूर्ख बनाए एक, नानी कथा सुनाए एक. दिन भर गपशप और आराम, मम्मी जी का बस एक काम. गर्मी की ये सभी छुट्टियाँ नाना नानी जी के नाम. गरम कचौड़ी सुबह को एक, दूध जलेबी पहले एक. थोड़े जामुन ज्यादा आम, काले काले पीत लाम. गर्मी की ये सभी छुट्टियाँ नाना नानी जी के नाम. चिढ़ाते रहते मामा एक, फुल स्टॉप ना कोमा एक. मौसी करती प्यार तमाम, इन सबको मैं करूँ प्रणाम.
गर्मी की ये सभी छुट्टियाँ नाना नानी जी के नाम। यूँ तो ग्रैंड पेरेंट्स से ज्यादा प्यार हमें कोई नहीं करता, लेकिन कभी कभी वो हमसे नाराज भी हो जाते हैं और फिर हम उन्हें मनाते हैं। आइए देखें कैसे। दादी अम्मा तो मान गई, पर अब नानी माँ की बारी है। थोड़ा सताकर उन्हें भी मनाने की तैयारी है। बोलो नानी, आइसक्रीम। नीचे कुछ था और वो था दादाजी का चश्मा। वो मेरे से टूट गया था। हालांकि दादाजी ने मुझे कुछ कहा नहीं, पर चश्मा तोड़ा तो मैंने ही था ना। फिर कल मेरी मम्मा ने मुझे बताया कि आज ग्रैंड पेरेंट्स डे है। फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली और मैंने सोचा कि क्यों ना इस ग्रैंड पेरेंट्स डे पर दादाजी को एक नया चश्मा गिफ्ट करूं। फिर मैंने मम्मा से रिक्वेस्ट की, मम्मा प्लीज हम दादाजी को एक नया चश्मा गिफ्ट कर सकते हैं ग्रैंड पेरेंट्स डे पर। मम्मा ने बोला क्यों नहीं बेटा, और ये है मेरे दादाजी का नया चश्मा, यानी कि उनका ग्रैंड पेरेंट्स डे का गिफ्ट। आई लव यू दादू।
कक्षा पांचवी अ की छात्रा। आदरणीय प्रधानाचार्य जी, उपाचार्य जी, मुख्य अध्यापिका जी, शिष्यगण और मेरे प्रिय मित्रों, आज हम दादा दादी नाना नानी दिवस मना रहे हैं। कहते हैं हम बच्चों के लिए हर दिन बाल दिवस है। जी हाँ, मैं कहूँगी ये बात सच है। हम अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी के आंखों के तारे हैं। हमने अपने माता पिता को अक्सर ये कहते सुना है, बल्कि शिकायत करते देखा है कि आप हमसे इतना प्यार नहीं किया करते जितना आप हमारे बच्चों से करते हैं। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सच है। हमारे दादा दादी एक पुस्तकालय हैं, हमारे निजी गेम सेंटर हैं, सर्वश्रेष्ठ कुक है, अच्छे शिक्षक हैं और हमारे लिए प्यार से भरी एक दुनिया है। हमारा परिवार एक पेड़ है, उस पेड़ की जड़ें हमारे दादा दादी नाना नानी हैं, उस पेड़ की छाँव में हम सब कुशल मंगल रहते हैं। हमारे दादा दादी नाना नानी को पैसा, गिफ्ट कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ चाहिए तो हमारा प्यार और थोड़ा सा समय। अंत में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि आप अपने दादा दादी नाना नानी के साथ थोड़ा सा समय व्यतीत करें। हैप्पी ग्रैंड पेरेंट्स डे एंड धन्यवाद। और अब मैं हमारे विशिष्ट अतिथिगण बच्चों के दादा दादी नाना नानी में से श्री सविंदर सिंह जी से गुजारिश करती हूँ कि वे आज के दिन के अनुभव हम सभी से बांटें। नमस्कार, आदरणीय प्रिंसिपल हरजीत कौर, वाइस प्रिंसिपल श्री टेकचंद जी, मुख्य अध्यापिका मिसेज सतनाम कौर जी, आज जो KV1 आसियर में वर्चुअल सेलिब्रेशन ग्रैंड पेरेंट्स डे देखकर हमें बहुत आनंद हुआ। मैं प्रभजोत कौर, जो क्लास 5वीं B में पढ़ती है, उसका ग्रैंडफादर हूँ। मैंने आज देखा कि किस तरह बच्चों ने अपने दादा दादी नाना नानी के प्रति प्यार जाहिर किया। इससे और वर्चुअल तरीके से मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं आभारी हूँ हमारे प्रिंसिपल मिसेज हरजीत कौर जी का और साथ ही साथ वाइस प्रिंसिपल सर टेकचंद जी का और मुख्य अध्यापिका मिसेज सतनाम कौर जी का, जो बच्चों को ग्रैंड पेरेंट्स के महत्व के बारे में बताने के लिए हमारे लिए ग्रैंड पेरेंट्स डे चुना। साथ कोरोना का समय चल रहा है, कोरोना के समय ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। ऑनलाइन क्लासे के चलने के बावजूद भी पेरेंट्स डे का समय निकाला। हमें आशा करते हैं कि ये कोरोना काल समाप्त हो, उसके बाद स्कूल चले और स्कूल में अच्छे ढंग से तरीके से ग्रैंड पेरेंट्स डे मनाया जाए। हमारे उत्साह को बढ़ाने के लिए हम शुक्रगुजार हैं श्री सविंदर सिंह जी के, और भविष्य में इसी ऊर्जा के साथ निरंतर कार्य करते रहने का संकल्प लेते हैं। और संकल्प और आशीर्वाद का यदि संगम हो जाए तो बात ही क्या हो। और यही संगम कराने के लिए मैं आग्रह करती हूँ आदरणीय उपाचार्य महोदय श्री टेकचंद जी से कि वे हमारे बच्चों का उत्साह वर्धन करें। प्लीज सर। इस शुभ अवसर पर सभी दादा दादी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज इस विशेष अवसर को मनाने के लिए हम ऑनलाइन माध्यम से यहाँ एकत्रित हुए हैं। दादा दादी हमारे परिवार की एक मजबूत जड़ हैं। अपने ज्ञान और अनुभव के साथ वो हमें मार्गदर्शन प्रदान करते हैं, वे हमें एक बेहतर व्यक्ति बनने में मदद करते हैं। दादा दादी के साथ समय बिताना बहुत महत्वपूर्ण है। किसी भी बच्चे के विकास के लिए दादा दादी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उनके साथ के बिना बच्चे के बड़े होने की प्रक्रिया अधूरी होती है। दादा दादी जो हमें कहानियाँ सुनाते हैं वे रोमांचकारी होती हैं। हमारे दादा दादी
हमें प्यार करते हैं, हमें आगे बढ़ने की हिम्मत देते हैं, हमें प्रेरित करते हैं। हमारे दादा दादी हमारी शरारतों को संभालते हैं और जब भी जरूरत पड़ती है दादा दादी हमें डांटते भी हैं। प्यारे बच्चों, जब हम बड़े होते हैं तो इन प्यारे और अद्भुत लोगों की देखभाल करना हमारी जिम्मेवारी होती है। जो हमारे बचपन का हिस्सा बनने के लिए अपना समय देते हैं ताकि हमारी हमेशा देखभाल की जा सके। प्यारे बच्चों को प्यार भरा यह संदेश देने के लिए हम आपके आभारी हैं सर। तो अब हम आग्रह करते हैं हमारी मार्गदर्शक हमारी प्राचार्य महोदया श्रीमती हरजीत कौर जी से कि वह हम सभी को अपनी मधुर वाणी, अनुभव और आशीर्वाद से अनुग्रहित करें। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधप, तू मेरा प्राता, तू मेरा रखा सबनी थाई, तांभो केहा काड़ा जियो, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता। ये 17 जो मैं बोलियां हन उस परमात्मा दी बंदना अरदास लई बोलियां जांदियां हन। इन्हां 17 च परमात्मा उस सच्चे रब दी हर रिश्ते दी वडियाई कीती गई है, पर साडी धरती उत्ते परमात्मा तो बाद साडे रब साडे बजुर्ग माता पिता हन। साडे बजुर्ग सानू असीसां दिंदे हन, उन्हां दे आशीर्वाद सदका असी जीवन दियां सफलतावां अते उच्चियां मंजिलां नूं हासिल करदे हां। फारसी विच बजुर्ग दा अर्थ हुंदा है वड्डा, केवल उम्र पक्खों नहीं सगों वड्डा सत्कारयोग सियाणा सूझवान तजर्बेकार हुंदा है। शिव कुमार बटालवी जी दियां लिखियां हुईयां 17 हन जो कुछ इस तरह हन। कुछ रुख मैनू पुत लगदे ने, कुछ रुख लगदे मामा, कुछ रुख नूहां तीहां लगदे, कुछ रुख वांग भरावां, कुछ रुख मेरे बाबे वाकण पत्तर टावां टावां, कुछ रुख मेरी दादी वर्गे चूरी पावन कावां, रुख ता मेरे मां वर्गे ने ज्यों रुखां दियां छावां। इन्हां 17 विच कवि ने अपने इंसानी रिश्तियां नूं रुखां दे नाल उपमा कीती है। जिस तरह रुख छां दिंदे हन, फल दिंदे हन, चंगा सवास दिंदे हन, उसे तरह साडे सियाणे बजुर्ग बोहड़ दी छां वांग सदा अपना आशीर्वाद साढ़े सिर ते बनाई रखते हैं। कहिंदे ने साढ़े बजुर्गों तो बिना परिवार सखना पै जाएगा। दीज आर ग्रैंड पेरेंट्स ओनली हू कैन इनकलकेट दीज वैल्यूज इन चिल्ड्रन थ्रू स्टोरीज देयर अफेक्शन एंड इवन देयर कंपनी मेक्स अ चाइल्ड टू लर्न अ लॉट एंड बी अ यूजफुल मेंबर ऑफ दिस सोसाइटी। फॉर चाइल्ड grandparent is his best friend. He shares all his experiences with dada dadi or nana nani, and through suggestions grandparents can inculcate courage in them so that they can face any problem in their future life and come out successfully with flying colors. Aaj de zamane vich pachhmi sabhyata da prabhav sade sanskar tehzeeb sabhyachar सब दे उत्ते पै रहा है। दादा दादी दियां कहानियां जो बचपन में सुनिया जांदियां हन उन्हां दी जगह हुण फोनां ते गेम खेडदे न्याणियां ने समां बरतीत करना पसंद कर लिया है। दादी माँ दी बनाई रोटी दी चूरी दी जगह हुण पीजे बर्गरां ने लै ली है। मेरी इन्हां बजुर्गां दे नाल जुड़ के एक अरदास है कि वह बच्चियां नूं मुड़ अपने सभ्याचार नाल जोड़न दा जतन करन। माँ वर्गा परछावां बूटा मैनू किधरे नज़र ना आवे, जिस तों लैके छां उधारी रब ने स्वर्ग बनाए ने। इसे बेनती नाल मैं आप सब दा दिलों धन्नवाद करदी हाँ ते उस धरोहर लई जो तुसी बच्चियां नूं दे रहे हो मेरा बहुत बहुत धन्नवाद। सत श्री अकाल। थैंक यू सो मच मैम फॉर योर ग्रेशियस एंड मोटिवेटिंग वर्ड्स। अब मैं श्रीमती कुसुम यादव मैम को धन्यवाद ज्ञापन हेतु आमंत्रित करती हूँ। परम श्रद्धेय आज के विशिष्ट अतिथि गण, बच्चों के दादा दादी जी एवं नाना नानी जी को मेरा शत शत नमन।
यह मेरा परम सौभाग्य का दिन है कि आज मुझे इस पावन पर्व पर वोट ऑफ थैंक्स के लिए आमंत्रित किया गया है, वो भी उन वरिष्ठ अभिभावकों के लिए जिनके बिना हम किसी भी सभ्य और सुसंस्कृत समाज और परिवार की कल्पना भी नहीं कर सकते। इसीलिए कहा भी जाता है, खुश नसीब हैं वे लोग जिनके घर में बुजुर्गों का वास होता है, दुख का बादल उनकी वजह से दूर होता है, वह परिवार खुशहाल और आबाद होता है जिनके घर में बुजुर्गों का सम्मान और ख्याल रखा जाता है। ऐसे दादा दादी के बिना बच्चों का कोई अस्तित्व नहीं होता, उसी प्रकार बच्चों के बिना दादा दादी के जीवन में कोई उमंग और उल्लास नहीं होता, वे अकेलापन फील करते हैं। तो धन्यवाद है उन प्यारे बच्चों का भी जिन्होंने आज अपने दादा दादी जी के लिए पूरे उत्साह के साथ रंगारंग कार्यक्रम प्रस्तुत कर अपने प्रेम और सम्मान को दर्शाया। साथ ही इस कार्यक्रम को सफल बनाने में सबसे अधिक योगदान जिनका रहा है, वे हैं सर्वप्रथम हमारे विद्यालय की माननीय प्राचार्य महोदया श्रीमती हरजीत कौर जी, उप प्राचार्य महोदय श्री टेकचंद जी एवं हमारी मुख्य अध्यापिका श्रीमती सतनाम कौर जी का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने अपने अमूल्य सुझाव देकर इस कार्यक्रम के आयोजन की अनुमति प्रदान की। आप सभी का एक बार पुनः धन्यवाद एवं आभार।